नमस्कार प्रणाम जी, एक जिस ब्लॉग में आपका स्वागत करती हूँ। आशा करती हूँ कि आप लोग सब अपने घर में बढ़िया होंगे और हम भी एकदम मस्त हैं। आज मैं वीडियो बना रही हूँ अपनी चक्की से। यहाँ पर हमारी चक्की से ब्लॉग नहीं बना पा रही हूँ, बहुत तबीयत ख़राब हुई है मेरी, खांसी जुकाम बुखार। तो आज मैंने सोचा आज बना ही देती हूँ, तब मैं ब्लॉग की स्टार्टिंग कर रही हूँ। और मेरा चेहरा देख रहे हो कितना गंदा हो रखा है। ये नई आ जाने वाली है हमारी नई वाली, यहाँ पर धान कुट्टी वाली चक्की, धान कुटने वाली। यहाँ पे है हमारा धान कुटने वाला पुराना, जो पुरानी वाली चक्की थी। जी काट रहे हैं पालक, और आज पालक की सब्जी बनाते हैं। ये देखिए इतना ज़्यादा हो रखा है, बर्बाद हो गया है बल सब। आता है का बोलो हाँ साग, पालक का साग भात। आप भी इन छाड़ दे उधर। वो तो बाला आई उधर। खाती हूँ, आज लगे हैं बादल, क्या पता शाम तक बारिश भी हो सकती है। और गाय बच्चे हमने बांध रखे हैं बाहर। इसका नाम है सोनी, ये सोनी है, ये है बोनी, ये इसका नाम है पिंकी। ये पिंकी भी उठ गई है, एक वो वहाँ पर बांधा है, एक छोटा छोटा गोद में है। और जार धोए, अंदर की सफाई करी, और इतने सारे बर्तन धो रखे हैं नीचे टोकरी में। यहाँ पर मैंने धो दिए हैं बर्तन, अब मैंने धोने हैं कपड़े। यहाँ पे भिगा रखे मैंने कपड़े, अब कपड़े धोने हैं मैंने, फिर मिलती हूँ। आज मैंने बना दिया है खाना। यहाँ पर बना रखा है मैंने पालक का पदियो, और यहाँ पर निकाल रखा है काली वाली सब्जी, और इसमें है भात। अब मैं जा रही हूँ मूली लाने खेत में। घर वाले खेत में है मेरी मूली, और मैं जा रही हूँ मूली लाने। गले में बहुत दर्द हो रहा है दोस्तों, आज मेरे ठीक ही नहीं हो रहा है। इधर पे है मेरी मूली भी फूल चुकी है। बहुत है, 2 मूली गई हूँ मैं धो धा के। अब इसको मैं काटती हूँ, फिर मिलती हूँ आपको काटने के बाद। मैंने मूली, अब मिलते हैं खाना खाने के बाद। मैं खा लिया है, अब मैं जा रही हूँ बकरियों को भात देने, बकरियों के लिए भात। यहाँ पर खा रही है हमारी बकरी भात। वो सबसे बड़ी वाली बकरी है, छोटी वहाँ पर है, छोटे छोटे रखा है, छोटे छोटे मुन्ने बाहर भी खा रहे हैं। अब बिल्कुल मत आना बाहर, थप्पड़ खाओगे। सो जाओ अब, छुन्नू करो अब। यह मैंने चाय, और वो उधर पे पी रही है अम्मा भी, अम्मा चाय। मीठा रहे ना चाह में रहे
हाँ, ठीक है रहो।